A very good morning to all. Here we are going to start BBA General Semester 3 course, that is Human Resource Management 1. We will have a course discussion first and then we will start the first unit, first topic. Before we start the unit 1, I would like to discuss the syllabus of Human Resource Management 1 for BBA General Semester 3. This syllabus is uploaded on the website of Sardar Patel University, and the syllabus is with effect from June 2019, that is the latest syllabus we are talking about. Alright, the course is for total 3 credits. There are 4 total 4 units, and every unit is containing 25% of the weightage. Here is the description in detail regarding the course, and then there are few reference books suggested to you all which can be referred in future. Now the first unit is Human Resource Management and Human Resource Planning. If we go into to the detail that Human Resource Management, we will discuss the introduction, concept, evolution, objectives of HRM, importance and functions of HRM. Thereafter, there is the main topic in the Unit 1 is Human Resource Planning. We will discuss the concept of human resource planning process, job analysis, job description and job specification. So this is up to the unit 1. If we talk about next unit, that is second unit, there are mainly 3 major topics, that is recruitment. Firstly, the recruitment, that is it includes concept and sources. Then second is selection. In that also, it is included definition and procedure. And lastly, in the second unit, major title is employee training. It includes meaning, techniques, 2 types of main techniques, that is on the job and off the job. After the completion of second unit, we will move further for the unit number 3. Again, there are main 3 major topics, that is promotion, transfer and absenteeism. Promotion will include meaning, policy, types and basis. Transfer will include the meaning, types, policies. Demotion will include meaning and causes. And finally, the absenteeism will include concept and causes. After the third unit, last unit is fourth unit, that is compensation and performance appraisal. This unit have 4 main subtitles, that is compensation, which includes concept, objectives, factors and types of wages. Then performance appraisal, it includes meaning and process. Third one is traditional methods, which includes paired comparison and checklist method. And lastly, in the fourth unit is modern method, that is MBO, management by objective, and 360 degree method. If I discuss the reference books, here are the list: CB Memoria and SV Gunkar, again Himalaya Publishing House. The title book is Personnel Management. Then Human Resource Management by S.S. Khanka and S. Chand. Then HRM book, again C.B. Gupta, by C.B. Gupta, Himalaya Publishing. You can consider
पी सुब्बा राव बुक दैट इज द टेक्स्ट एंड केसेस ऑफ ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट. वी विल कंसिडर फ्यू एप्लीकेशन बेस्ड क्वेश्चंस ऑल्सो सो दैट यू कैन गेट फ्यू एग्जाम्पल्स इन दिस कोर्स. एंड लास्ट रेफरेंस बुक इज द ह्यूमन रिसोर्स एंड पर्सनल मैनेजमेंट टाइटल बुक. द ऑथर इज के अश्वत्थापा. सो दिस इज द हाईलाइट ऑफ द सिलेबस. बिफोर वी स्टार्ट यूनिट वन दैट इज ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट एंड एच आर प्लानिंग आई वुड लाइक टू शेयर 6 M's ऑफ मैनेजमेंट. यू ऑल आर माइट हैव गॉन थ्रू द मैनेजमेंट प्रोसेस ऑफ कोर्स ड्यूरिंग द लास्ट सेमिस्टर. द मैनेजमेंट प्रोसेस इंक्लूड्स द प्लानिंग, ऑर्गेनाइजिंग, डायरेक्टिंग, स्टाफिंग, रिपोर्टिंग, कंट्रोलिंग, राइट. सो देर आर मेनली 6 M's. विच आर दे? फर्स्टली मैन. ओके, मैन और वुमेन यू कैन से. देन सेकेंड इज मनी. ओके, लेट मी हाईलाइट. फर्स्ट एम इज मैन, राइट. देन सेकेंड इज मनी. देन थर्ड इज मशीन, राइट. देन फोर्थ वन इज मटेरियल. देन नेक्स्ट इज मेथड एंड लास्ट 6th M इज मार्केट. आई एम ट्राइंग टू राइट ऑन द स्क्रीन, इट इज लिटिल बिट हार्ड फॉर मी. ओके, सो 6 M's हियर आई हैव. आई एम सॉरी 6 M's यू कैन से. मैन, मनी, मशीन, मटेरियल, मेथड एंड मार्केट. मैन और यू कैन से वी मैन ऑल्सो. एट द एंड ह्यूमन बींग, राइट. विद द हेल्प ऑफ दिस 6 M's द ऑर्गेनाइजेशन इज फॉलोइंग द मैनेजमेंट प्रोसेस. राइट. एंड विद द हेल्प ऑफ मैनेजमेंट प्रोसेस द ऑर्गेनाइजेशन इज अचीविंग द गोल और द ऑब्जेक्टिव. Right. Okay. I am changing the color. Money is regarding financial management, wealth, right? Wealth maximization or money-oriented business, profit maximization, right? That is financial management. Market is marketing management. Okay. Machine, material, method. That is production management. And man and women. That is human resource management. Okay. Now, you just remove this human resource, you just remove this man and women from any organization or from any unit or from any business unit. Will this financial management, marketing management and production management be able to work without human resource? No. It is not at all possible to achieve the goal under the process of management without men and women. That is the human being, right? If there are men, women, if there are human resource, right, then you are able to achieve money, that is profit. You can
follow the particular method, you can purchase the material, you can run your machinery in the factory, you can advertise your product and sell your product into the market. But when in the firm, in the organization, there is no human resource, it is totally zero. Goal is not able to be achieved by the company. So this is one of the important aspect of human resource management, right? So this syllabus, this course is all about to understand the human value in the organization, in the firm, right? Or at the any kind of company or business, wherever, jahan pe bhi human resource hai, jo log kaam karte hai, everywhere. In a very simple term, I would also like to say that our family is also an organization, right? Organization ke levels hai. Level of organization, top level management, middle level management, lower level management, right? To hamari family mein bhi top level mein dada dadi hai, middle level pe papa mummy chacha chachi jo bhi hai, right? Wo sab लोअर लेवल मैनेजमेंट में हम सब बच्चे आते हैं. तो हमारी ये ऑर्गेनाइजेशन में हम लोग मेड को, सर्वेंट को घर पे काम करने के लिए बुलाते हैं. सो दे आर ऑल्सो द ह्यूमन रिसोर्स ऑफ द फैमिली ऑर्गेनाइजेशन, राइट? सो यू आर पेइंग सैलरी टू दैट सर्वेंट और द मेल मेड, राइट? तो वो भी आपके वहाँ पे से काम करते हैं, सैलरी लेते हैं. तो अगेन ह्यूमन रिसोर्स हुआ, ह्यूमन रिसोर्स हुआ, तो अगेन ह्यूमन रिसोर्स वैल्यू. सो वी विल टुडे वी विल अंडरस्टैंड द कॉन्सेप्ट, मीनिंग, डेफिनेशन ऑफ ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट. फर्स्टली उसके कौन से टर्म्स हैं वो हम लोग डिस्कस करेंगे. लेट्स स्टार्ट एंड मूव. Firstly, meaning of human resource management. जैसे कि मैंने बोला, if it is a robot who is working in the organization, if it is the machine, then machinery can work for more hours. But a human being is ultimately the human being. The human being is having the needs, feelings, thoughts, right? Machinery is not having needs. Machinery is not having thoughts. Machinery is not having the feelings. And that is why, अगर machinery बिगड़ जाती है, हम लोग उसमें repair करते हैं या फिर उसका service करवा देते हैं, वापस चलने लगती है. Human resource बिगड़ जाता है, नहीं होता है. Because they have their own needs. उसका एक पूरा psychological aspect होता है every human being को. तो यहाँ पर मैंने एक meaning का statement लिया है. According to Lyon, the term human resource HR can be thought of as the total knowledge. किसका? ह्यूमन का, ह्यूमन बीइंग का टोटल नॉलेज, स्किल्स, क्रिएटिव एबिलिटीज, टैलेंट्स एंड एप्टीट्यूड्स. एप्टीट्यूड दैट इज द कैपेबिलिटीज ऑफ एन ऑर्गेनाइजेशंस वर्कफोर्स. वर्कफोर्स मतलब कि वहाँ पे जो लोग काम करते हैं वो, एज वेल एज द वैल्यू, एटीट्यूड एंड बिलीफ ऑफ द इंडिविजुअल्स इन्वॉल्व्ड, राइट? ये सारी चीज़ें, ये सारे फैक्टर्स कोई भी एक ह्यूमन बींग के साथ जुड़े हुए होते हैं.
In a very, very simple example, if I discuss with you, मैं आपको बताऊं कि बहुत बहुत साल पहले हमारी आगे की जनरेशन हमारे मम्मी पापा के आगे की जनरेशन हमारे दादा दादी, उनके आगे की जनरेशन उनके पापा मम्मी और उनके दादा दादी, वैसे घर पे जो खाना पकाते हैं दे आर कुकिंग, बरसों पहले मशीनरी का उतना यू कैन से उतना इन्वेंशन नहीं हुआ था, तो व्हेनेवर दे वेर मेकिंग दी इंडियन चटनीज, तो इंडियन चटनी बनाने के लिए दे वेर यूजिंग दी स्टोन, पत्थर जो होते हैं उसमें रगड़ के वो इंडियन चटनी बनाते थे, राइट, ग्रीन चटनी बोलो या फिर लहसुन की चटनी, वट एवर। उसके बाद धीरे धीरे आया कि भाई ओके, अभी नेक्स्ट जनरेशन आई, पत्थर पे बहुत टाइम लगता है, तो चलो मिक्सचर आ गया, मिक्सचर चालू किया, देन द चटनीज आर रेडी। मिक्सचर के बाद का जनरेशन आया तो बोले रेडीमेड रेडी टू कुक आइटम्स आर अवेलेबल, फूड प्रोडक्ट्स आर अवेलेबल इन द रिटेल स्टोर्स लाइक डीमार्ट एंड बिग बाज़ार, तो वहाँ से ख़रीद के लाओ, पीपल वर्किंग वुमेन आर देयर, पीपल आर वर्किंग, दे आर बिजी, ह्यूमन रिसोर्स हर जगह पे है, लेकिन ये चटनी वाला आइडिया जो है, जो कि रेडीमेड चटनी लाते हैं, तो ये रेडीमेड वाले बनाते कहाँ पे, फैक्ट्री में बनाते, तो अगेन देर आर फ्यू ह्यूमन रिसोर्सेस, राइट। पहले के ज़माने में लोग ये जो आटा गूंदते थे वो चक्की पहले लाते थे, चक्की में पूरा पीसिंग करते थे, है ना, उसके बाद गरगंटी आ गया तो घर में गरगंटी शुरू किया, इलेक्ट्रॉनिक प्रोडक्ट्स, नो डाउट देर आर फ्यू प्रोज एंड कॉन्स, मशीनरी लाते हो तो ह्यूमन रिसोर्स का कुछ एफर्ट्स जो है वो कम हो जाता है, राइट, बट जहाँ पे ह्यूमन रिसोर्स की स्किल्स, उनकी नॉलेज, उनकी क्रिएटिव एबिलिटी एंड कैपेबिलिटी ज़रूरी है, वहाँ पे ह्यूमन रिसोर्स ज़रूरी है। मशीनरी ने ह्यूमन बींग को नहीं बनाया है, ह्यूमन बींग ने मशीनरी को बनाया है, राइट। सो इन द वेरी सिंपल सेंस I would like to tell you that HRM means employing people, लोगों को हम नौकरी देते हैं, employing करते हैं, developing their resources, utilizing, maintaining and compensating their services, in turn with the job and organization requirements, with a view of contribute to the goals of their organization, इंडिविजुअल एंड सोसाइटी, राइट। तो जहाँ पे नॉलेज, स्किल, कैपेबिलिटी की बात आती है वहाँ पे मशीनरी नहीं चलती है, इज इट क्लियर? ज़्यादा मशीनरी है तो ह्यूमन रिसोर्स कम होंगे, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि ह्यूमन रिसोर्स का इतना नीड नहीं है, देयर इज़ मोर नीड ऑफ द ह्यूमन रिसोर्स इन द ऑर्गेनाइजेशन। यहाँ पे मैंने एक पॉजिटिव एटीट्यूड के बारे में एक स्लाइड रखा है, द पॉजिटिव एटीट्यूड्स मेक एन ऑर्गेनाइजेशन, राइट। कोई भी इंसान का एटीट्यूड कैसा होना चाहिए, हाउ इट शुड बी, तो इट शुड बी ऑलवेज अ पॉजिटिव एटीट्यूड। व्हेन एज ए ह्यूमन बीइंग यू हैव अ पॉजिटिव थिंकिंग, पॉजिटिव साइकोलॉजिकल आइडियाज़, पॉजिटिव एटीट्यूड, योर बिहेवियर इन द ऑर्गेनाइजेशन विल ऑल्सो बी पॉजिटिव टू समवन एल्स, किसी और के लिए भी आप लोग पॉजिटिव बोलोगे, पॉजिटिव सोचोगे। बिफोर आई मूव टू दिस स्लाइड आई वुड लाइक टू गिव यू वन साइकोलॉजिकल एग्जाम्पल ऑफ पॉजिटिव एटीट्यूड। वंस आई
attended a workshop of personality development and positive attitude. तो उस वर्कशॉप में मुझे सीखने को मिला था, वो मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी. वहाँ पे मैंने जो लर्न किया, साइकोलॉजिस्ट कह रहे हैं कि हमारे दिमाग में दो, देर आर टू काइंड्स ऑफ माइंड्स, दो तरह के दिमाग हैं. इट इज़ नॉट लाइक साइंटिफिक मेथड में मैं नहीं बोल रही हूँ नानू मगज मोटू मगज, नॉट लाइक दैट. लेकिन यहाँ पे मैं साइकोलॉजिकल इफेक्ट में बोल रही हूँ. दैट इज राइट हैंड माइंड एंड लेफ्ट हैंड माइंड. ध्यान से सुनना जी. राइट साइड माइंड है एक हमारा, और एक लेफ्ट साइड माइंड है. अभी प्रोसेस, साइकोलॉजिकल प्रोसेस कैसी होती है हमारे ह्यूमन बॉडी में, तो साइकोलॉजी में बोलते हैं कि हमारे कान में जो शब्द पड़ते हैं वो वर्ड्स हमारा राइट साइड का माइंड कैप्चर करता है, ओके? और वो वर्ड्स का पूरा वो इमेज बनाता है, चित्र, पेंटिंग, ठीक है? वो इमेज पूरा बनाकर वो उसको पास करता है लेफ्ट साइड माइंड को, और लेफ्ट साइड माइंड वो उसको रिसीव करता है, और वो जो इमेज चित्र को उसने रिसीव किया, वो लेफ्ट साइड माइंड हमारी बॉडी को ऑर्डर करता है टू फॉलो दैट प्रोसेस, टू फॉलो दोज इमेजेस, ठीक है? अभी जनरली हम लोग क्या बोलते हैं कि ना शब्द हमारे स्टेटमेंट्स में ज़्यादा आते हैं, बट द सेम स्टेटमेंट, सॉरी नॉट द सेम स्टेटमेंट बट द सेम इंस्ट्रक्शन, इफ़ यू वॉन्ट टू गिव टू समवन बट इन द पॉजिटिव वे, तो वो कैसे बोलोगे? ठीक है, एक महानुभाव सर जी ने मुझे एक शेयर किया था इसके रिलेटेड, कि अगर कोई छोटा लड़का है वो बड़ा सा ऊंचा सा पेड़ है, वो चढ़ गया पूरा, बहुत ऊपर गया, बहुत ऊपर गया, चढ़ते गया चढ़ते गया. अभी वो ऊपर तो पहुंच गया पेड़ चढ़ के, लेकिन उसको ऊपर से नीचे अगर उतरना है तो वो घबरा गया, नीचे का देख करके बहुत ऊंचा हो गया, अभी इतना गहरा मैं कैसे उतर पाऊंगा. अभी वहाँ से एक इंसान आपके जैसा वो चल के जाता है, और वो ऊपर देखता है कि भाई ये लड़का कितना ऊपर पेड़ पे चढ़ गया है, कैसे नीचे उतरेगा, और अगर डर के मारे उतरा तो धड़ाम करके नीचे गिरेगा और हाथ पैर टूट जाएंगे, राइट? तो आप सोचो कि वो इंसान को, वो बच्चे को क्या इंस्ट्रक्शन देंगे, कैसे पॉजिटिव वे में वो प्रेजेंट करेंगे, राइट? सो इफ ही इज सेइंग कि अरे जल्दी जल्दी नीचे उतर जा, तो बहुत ऊपर चला गया है, क्या करेगा ये वो, तो दैट फेलो विल बी मोर अफ्रेड, और शायद डर के मारे उसका पैर फिसल जाए, गिर भी जाए, वी डोंट नो. अगर वो बच्चे को बोलते हैं देखना भाई गिर मत जाना, गिर मत जाना, गिरना नहीं, तो ये नहीं शब्द है, वो उसको समझ में नहीं आएगा. लेकिन अगर वो बच्चे को ऐसे बोलते हैं कि बेटा जैसे ही तू चढ़ के गया वैसे धीरे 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 उतर के धीरे से आ जा, तो दैट इज़ द पॉजिटिव वे टू प्रेजेंट, राइट? बच्चा जब छोटा होता है, आप जब छोटे थे, बहुत छोटे थे, नई नई साइकिल सीखी, राइट? साइकिल जब सीखी गिरते थे, फिर वापस सीखते थे कैसे साइकिल चलाते हैं, पैंडल कैसे लगाते हैं. तो आप जब आपकी मम्मा को बाई कहते हो कि मैं अभी शाम को साइकिल चलाने जा रहा हूँ, तो मम्मा क्या बोलेगी? देखना बेटा साइकिल चलाते चलाते गिर मत जाना, गिरना नहीं. अभी आपका राइट साइड दिमाग जो है
उसने क्या किया, वो सारे वर्ड्स को कैप्चर किया, दैट राइट हैंड साइड जो है आपका माइंड, वो उसने पूरा शब्द वर्ड्स को कैप्चर कर दिया। कैप्चर कर लेने के बाद इट स्टार्टेड टू मेक द इमेज एंड देन इट मेड द इमेज। देखना बेटा साइकिल चलाते समय गिरना नहीं, राइट तो अभी देखना बेटा, अभी अपने आप को देखना बेटा, वो उसका इमेज आ गया। साइकिल चलाते समय तो वो साइकिल चलाने का भी इमेज बन गया दिमाग में, गिरना गिरने का इमेज बन गया, लेकिन नहीं शब्द का इमेज नहीं बना। देर इज नो इमेज, देर इज नो पेंटिंग ऑफ द वर्ड नो, ना शब्द का इमेज नहीं बना। और जितने शब्द के इमेजेस बने हैं वो इमेजेस राइट साइड माइंड ने लेफ्ट साइड माइंड को पास किया, ठीक है। अभी लेफ्ट साइड माइंड रिसीव्ड ऑल दोज इमेजेस एंड इट स्टार्टेड टू टूक द एक्शन इनटू द बॉडी। तो अभी बॉडी का एक्शन जो फॉलो हुआ उसमें नहीं शब्द नहीं आया, तो साइकिल चलाते चलाते बच्चा गिर गया, राइट। अभी घर पे आके मम्मा डांटती है कि मैंने बोला था कि गिर मत जाना, लेकिन गिर गया। बट इफ़ सी, यहाँ पे डिफरेंस है, अगर मम्मा ने उसके बच्चे को बोला है कि बेटा संभाल के साइकिल चलाना और एंजॉय करके आना, ओके तो संभाल के ही साइकिल चलाएगा, गिरेगा नहीं, बिकॉज देर इज़ नो यूज़ ऑफ द वर्ड नो, राइट। सो ये बहुत छोटा सा साइकोलॉजिकल एग्जाम्पल है, लेकिन ये आपके प्रोफेशनल लाइफ में, आपके सोशल लाइफ में भी इतना ही इम्पॉर्टेंट है, दैट एवरी ह्यूमन बींग शुड बी हैविंग अ पॉजिटिव एटीट्यूड, फिर चाहे वो आपका प्रोफेशनल लेवल भी क्यों ना हो। सो यहाँ पे मैंने जो कंटेंट लिया है इसके बारे में, द प्रोसेस ऑफ लिबरलाइजेशन ग्लोबलाइजेशन एंड द कॉन्सिक्वेंट कॉम्पिटिशन मेड द बिजनेस ऑर्गेनाइजेशंस टू रियलाइज दैट द पर्सन्स विद पॉजिटिव एटीट्यूड हैव सेल्फ कमिटमेंट एंड मोटिवेशन एंड आर लॉयल टू द ऑर्गेनाइजेशन। मतलब कि जो लोगों का पॉजिटिव एटीट्यूड होता है वो लोग सेल्फ कमिटेड ज़्यादा होते हैं, राइट। एक बार उन लोगों ने बोल दिया कि ओके आई विल डू दिस वर्क, तो वो करके ही रहते हैं, ऐसा नहीं कि भाई थाई छे करिए छे, नॉट लाइक दैट। दूसरा, सेल्फ मोटिवेटेड, कोई थर्ड पर्सन अगर आपको आकर बोलता है कि भाई इस बार तो ये सेमेस्टर में फर्स्ट क्लास डिस्टिंक्शन लाना ही है, तो दिस इज़ द मोटिवेशन फ्रॉम आउटसाइड। लेकिन जब तक आपके अंदर से आवाज़ नहीं आती है, दैट इज़ द सेल्फ मोटिवेशन कि भाई नहीं, इस बार तो मेहनत करनी ही है और इस बार फर्स्ट क्लास डिस्टिंक्शन लाना ही है, दैट इज़ द सेल्फ मोटिवेशन। एंड वो सेल्फ मोटिवेशन पॉजिटिव एटीट्यूड से ज़्यादा आता है, राइट। लोग तो बोलेंगे, बहुत सारे पॉजिटिव गाने भी बनाएंगे, बहुत सारे पॉजिटिव स्पीच भी देंगे, लेकिन उसको फॉलो कितने तक करना है, वो अंदर से आपका आना चाहिए। एंड फाइनली द लॉयल पर्सन, लॉयल मतलब वफादार इंसान जो होते, वो लोगों का पॉजिटिव एटीट्यूड उनके ऑर्गेनाइजेशन के लिए ज़्यादा होता है। दे सी द पॉजिटिव एस्पेक्ट्स एंड सर्व द कस्टमर्स। Organizations having employees with positive attitude have become market leaders. तो ऐसी organization में जो positive attitude के साथ काम करते, उन लोगों का काम करने का attitude और aptitude दोनों ही right होता है। तो यहाँ पर मैंने कुछ suggestions तीन लिए हैं। First है, having the right attitude elevates your attitude, उसको इग्नाइट करता है। सेकेंड इज, ट्राई टू मेंटेन अ पॉजिटिव आउटलुक एंड स्ट्राइव टू एडॉप्ट एन एटीट्यूड ऑफ ग्रैटिट्यूड। एंड फाइनली, राइट एटीट्यूड इम्प्रूव्स योर एप्टीट्यूड।
आपका अगर सही एटीट्यूड है, पॉजिटिव एटीट्यूड है, तो वो आपका एप्टीट्यूड, वो कैपेबिलिटी को भी अच्छी तरह से राइटली उसको इम्प्रूव करेगा। और आपका एप्टीट्यूड कैपेबिलिटी इम्प्रूव होता है तो ऑफकोर्स आपका वर्क मेथड भी इम्प्रूव होगा, तो ऑटोमेटिकली यू विल गेट द प्रमोशन। सिंपल, राइट? सो ये सारे एचआरएम का बेस जो है वो आपका ह्यूमन बीइंग का पॉजिटिव एटीट्यूड इज द मेन बेस, यू कैन से। ओके, वी आर मूविंग टू द नेक्स्ट स्लाइड, दैट इज द डेफिनेशन ऑफ एचआरएम। हियर आई हैव इंक्लूडेड फ्यू डेफिनेशंस। फर्स्ट डेफिनेशन इज गिवन बाय माइकल जे ज्यूसिस। उन्होंने बताया है कि पर्सोनल मैनेजमेंट क्या है। सो पर्सोनल मैनेजमेंट वॉज डिफाइंड बाय हिम एज द फील्ड ऑफ मैनेजमेंट विच हैज़ टू डू विथ प्लानिंग, ऑर्गेनाइजिंग, डायरेक्टिंग एंड कंट्रोलिंग द फंक्शंस ऑफ प्रोक्योरिंग, डेवलपिंग, मेंटेनिंग एंड यूटिलाइजिंग अ लेबर फोर्स। किस तरह के लेबर फोर्स? सो फर्स्ट है वो है ऑब्जेक्टिव्स फॉर विच द कंपनी इज एस्टेब्लिश्ड आर अटेंड इकोनॉमिकली एंड इफेक्टिवली, दोनों में काम लगे। सेकेंड इज द ऑब्जेक्टिव्स ऑफ ऑल लेवल्स ऑफ पर्सोनल आर सर्व्ड टू द हाइएस्ट पॉसिबल डिग्री, एंड फाइनली द ऑब्जेक्टिव्स ऑफ सोसाइटी आर ड्यूली कंसिडर्ड एज सर्व्ड एंड सर्व्ड। यस, सो दिस वॉज द डेफिनेशन बाय माइकल सर। नेक्स्ट इज द डेफिनेशन गिवन बाय पी सुब्बाराव। ही सेड दैट ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट एचआरएम इज मैनेजिंग, मैनेजिंग में आपका मैनेजमेंट प्रोसेस पूरा आ गया, दैट इज प्लानिंग, ऑर्गेनाइजिंग, डायरेक्टिंग, कंट्रोलिंग, मैनेजिंग द फंक्शंस ऑफ एम्प्लॉइंग, एम्प्लॉइंग मतलब आप जो रिक्रूटमेंट सिलेक्शन कर रहे हो वो, डेवलपिंग, कंपनसेटिंग, कंपनसेटिंग में वेजेस, सैलरीज वगैरह जो देते हो वो, एंड यूटिलाइजिंग ह्यूमन रिसोर्सेज। आप आपके ह्यूमन रिसोर्स को किस तरह से यूटिलाइज करते हो एज द ऑर्गेनाइजेशन, वो भी बहुत इम्पॉर्टेंट है। इज रिजल्टिंग इन द क्रिएशन एंड डेवलपमेंट ऑफ ह्यूमन एंड इंडस्ट्रियल रिलेशंस विच वुड शेप द फ्यूचर पॉलिसीज एंड प्रैक्टिसेस of human resource management with a view to contribute proportionately to the organizational, individual and social goals, right? So this was the definition given by Subbarao. Next slide is regarding the similar terms. There are various terms which are denoted, or you can say which are under the heading of human resource management. तो human resource management is again the ocean, उसके under में बहुत सारी terms है। कौन सी terms है वो मैं आपको नाम से बता देती हूँ। Firstly the labor management, then labor administration, then personal management, personal administration, human capital management, human asset management, employment administration, employee employer relations, union management relations, industrial relations and likewise. ये सारी terms human resource management के under में आती है। यहाँ पे employer माने जो owner है या फिर boss है वो, और employee मतलब the people who are working under employer in the organization. यहाँ पे first concept जो हम discuss करेंगे वो है labor management concepts. This is something mechanical or technical concept, you can say, कि पूरा machinery पे ही जाता है, ऐसा बोल सकते हो labor management. The employees are treated just like a commodity. यहाँ पे लेबर मैनेजमेंट कॉन्सेप्ट में जो एम्प्लॉयज़ होते हैं उनको कमोडिटी के जैसा उन लोगों को ट्रीट किया जाता है ऑर्गेनाइजेशन में, विच कैन बी परचेज्ड, यूज्ड एंड थ्रोन। देयरफॉर
इट डील्स विथ एम्प्लॉयमेंट वेजेस एंड फायरिंग. मतलब कि रिक्रूट किया, एम्प्लॉय किया, उन लोगों को सैलरी दिया, वेजेस दिया और फिर फायर भी कर दिया. तो दे आर नॉट कॉन्सेंट्रेटिंग ऑन दी ह्यूमन फीलिंग्स, राइट? दे आर ओनली ट्रीटिंग द ह्यूमन एज द कॉमोडिटी. तो ये हुआ लेबर मैनेजमेंट कॉन्सेप्ट. नेक्स्ट है द कॉन्सेप्ट ऑफ इंडस्ट्रियल रिलेशंस. यहाँ पे ये बोलते हैं कि इट डील्स विथ रिलेशंस अमोंग एम्प्लॉयज, ट्रेड यूनियंस, एम्प्लॉयर्स एंड द गवर्नमेंट. देयरफॉर इट कवर्स ट्रेड यूनियंस, डिस्प्यूट्स, ग्रीवेंसेस, डिसिप्लिन, कलेक्टिव बार्गेनिंग एंड पार्टिसिपेटिव मैनेजमेंट. तो यहाँ पे थोड़ा थोड़ा आगे जाके थोड़ा कॉन्सेप्ट में सुधार आया है कि भाई एम्प्लॉई है वो ह्यूमन बीइंग है, लेकिन यहाँ पे अगेन गवर्नमेंट है, एम्प्लॉयर है, ट्रेड यूनियन है, वो सब उन लोगों का पॉलिसी वगैरह मैटर करेगा. नेक्स्ट कॉन्सेप्ट है जो कि लेटेस्ट टर्म हम बोल सकते हैं एंड दैट इज़ ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट, दैट इज़ HRD. सम व्यू दैट HRM एंड HRD आर वन एंड द सेम. तो यहाँ पे ऐसा बोलते हैं कि ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट एंड ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट ये दोनों सेम है. इनफैक्ट सम ऑर्गेनाइजेशंस चेंज्ड देयर पर्सनल मैनेजमेंट डिपार्टमेंट एज ह्यूमन रिसोर्स डिपार्टमेंट, व्हाइल अदर ऑर्गेनाइजेशंस चेंज्ड देयर ऑर्गेनाइजर डिपार्टमेंट एज ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट डिपार्टमेंट. तो दोनों को यहाँ पे एक जैसे ही कंसिडर किया गया है. मोर ओवर आई वुड लाइक टू एड हियर दैट HRD इज़ द डेवलपमेंटल आस्पेक्ट ऑफ HRM. सो HRD इज़ अ पार्ट ऑफ HRM, यू कैन से. HRD डील्स विद द ट्रेनिंग, मैनेजमेंट डेवलपमेंट, करियर प्लानिंग एंड डेवलपमेंट, ऑर्गेनाइजेशन डेवलपमेंट एज वेल. लास्ट कॉन्सेप्ट इज रिगार्डिंग द पर्सनल मैनेजमेंट. द मोस्ट प्रोमिनेंट एंड द क्लोजेस्ट वन टू द टर्म ह्यूमन रिसोर्सिस मैनेजमेंट इज पर्सनल मैनेजमेंट. डिटेल में आगे देखते हैं कि पर्सनल मैनेजमेंट क्या है. पर्सनल मैनेजमेंट इज डिफरेंट फ्रॉम ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट. पर्सनल मीन्स पर्सन्स एम्प्लॉयड. Hence, personal management views the man as economic man who works for money or salary. यहाँ पे ये बोला गया है कि जो इंसान money या फिर salary के लिए काम करता है, जो इंसान economic man है, उसको personal management बोला गया है. Human resource management treats the people as human being having economic, social and psychological needs. राइट? तो जहाँ पे ओनली एंड ओनली व्हेन देयर इज ओनली इकोनॉमिक एस्पेक्ट्स, द पर्सन हु इज वर्किंग फॉर मनी एंड सैलरी ओनली, दैट इज पर्सनल मैनेजमेंट. जबकि व्हेन इट इज अबाउट द इकोनॉमिक, सोशल एंड साइकोलॉजिकल, ऑल थ्री नीड्स, देन इट इज रिगार्डिंग द ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट, बिकॉज दे द पीपल आर ट्रीटिंग एज एन ह्यूमन बींग एंड नॉट द कॉमोडिटी, राइट? ओके, आगे देखते हैं. यहाँ पे मैंने पी सुब्बा राव जी के बुक में से ही ये डिफरेंस लिया है, द डिफरेंस बिटवीन पर्सनल मैनेजमेंट एंड ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट. और सुब्बा राव सर ने ये डिफरेंस लिया था जो कि उन्होंने भी सोर्स मेंशन किया है. आई हैव आल्सो मेंशन दिस सोर्स हियर, दैट इज़ जॉन स्टोरे, मैनेजिंग ह्यूमन रिसोर्सेज. उसका एक बुक है, 1997 में पब्लिश हुआ था, पेज नंबर के साथ है. तो आई वुड लाइक टू शेयर दैट डिफरेंस. फाइन, देखो यहाँ पे डिफरेंसेस में दिस आर द डायमेंशन, राइट? सॉरी, या दिस आर द डायमेंशंस. हियर इज द PM डायमेंशन, PM एंड HRM. ओके,
dimension, PM that is personal management and HRM that is human resource management. Firstly is the belief and assumption. बिलीव एजम्पशन में आप देख सकते हो डायमेंशन कौन से लिए हैं. तो कॉन्ट्रैक्ट रूल्स जो है वो कॉन्ट्रैक्ट रूल्स में पर्सनल मैनेजमेंट बोल रहा है कि केयरफुल डेलिनेशन ऑफ रिटन कॉन्ट्रैक्ट्स, इम्पॉर्टेंस ऑफ डिवाइजिंग. जबकि एचआरएम बोलता है कि इट इज़ बियॉन्ड द कॉन्ट्रैक्ट, इट इज़ कैन डू आउटलुक ज़्यादा होगा और इम्पेशेंस विद रूल, उतना रूल यहाँ पे फॉलो नहीं करते हैं बिकॉज दे आर ट्रीटिंग द ह्यूमन बींग एज द ह्यूमन बींग ओनली, नॉट एज द मशीनरी. सेकेंड डायमेंशन उसमें बिलीफ में है कि गाइड टू मैनेजमेंट एक्शन. तो यहाँ पे पर्सनल मैनेजमेंट में क्लियर रूल्स है राइट, जबकि और म्यूचुअलिटी प्रोसीजर भी है, जबकि HRM में बिजनेस नीड ज़्यादा उसको फोकस किया गया है. उसके बाद बिहेवियर रेफरेंट जो है उसमें, बिहेवियर रेफरेंट में कस्टम्स एंड नॉर्म्स प्रैक्टिसेस एंड वैल्यूज मिशन HRM में. उसके बाद मैनेजरियल टास्क, मैनेजरियल टास्क. तो PM पर्सनल मैनेजमेंट में वो मॉनिटरिंग है, यहाँ पे HRM में नर्चरिंग है. नेचर ऑफ रिलेशंस, तो यहाँ पे प्लूरालिस्ट है, यहाँ पे यूनिटरिस्ट है. एंड द कॉन्फ्लिक्ट, यहाँ पे इंस्टीट्यूशनलाइज्ड कॉन्फ्लिक्ट है, यहाँ पे डीएम्फोसाइज्ड कॉन्फ्लिक्ट है. आगे सेकेंड डायमेंशन अगर हम डिस्कस करें तो वो है स्ट्रेटेजिक एस्पेक्ट, और यू कैन से हियर इट इज बी, स्ट्रेटेजिक एस्पेक्ट. उसमें डायमेंशंस लिए हैं की रिलेशंस. तो फोकस जो है पर्सनल मैनेजमेंट में वो लेबर मैनेजमेंट ज़्यादा फोकस में है, जबकि HRM में कस्टमर इज़ द की रिलेशन हियर राइट. तो अगेन आई एम टेलिंग यू, ह्यूमन बीइंग, ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट एंड अप टू द एंड कस्टमर. सेकेंड डायमेंशन है वो है इनिशिएटिव्स. तो पीसमेल इनिशिएटिव यहाँ पे पर्सनल मैनेजमेंट में, जबकि वहाँ पे इंटीग्रेटेड इनिशिएटिव लिया जा सकता है. देन कॉरपोरेट प्लान एंड स्पीड ऑफ डिसीजन. तो पर्सनल मैनेजमेंट में मार्जिनल टू स्लो होगा, जबकि HRM में सेंट्रल टू फास्ट स्पीड ऑफ डिसीजन होगा. देन नेक्स्ट डायमेंशन इज लाइन मैनेजमेंट. यहाँ पे मैनेजमेंट रोल PM का है ट्रांजैक्शनल, जबकि HRM का है ट्रांसफॉर्मेशनल लीडरशिप, पूरा ट्रांसफॉर्म हो जाता है. उसके बाद है की मैनेजर्स. तो पर्सोनल और IR स्पेशलिस्ट आर देयर, जबकि HRM में जनरल, बिजनेस लाइन और मैनेजर्स दूसरे होते हैं. इफ़ वी टॉक अबाउट द कम्युनिकेशन, तो पर्सोनल मैनेजमेंट में ज़्यादातर इनडायरेक्ट कम्युनिकेशन होता है, जबकि ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट में डायरेक्ट कम्युनिकेशन होता है. आगे का आगे का डिफरेंसेस रिगार्डिंग दी लाइन मैनेजमेंट ओनली. तो उसमें स्टैंडर्डाइजेशन के बारे में इफ़ यू टॉक अबाउट, तो पर्सनल मैनेजमेंट में द स्टैंडर्डाइजेशन वुड बी हाई, जबकि HRM में इट वुड बी लो. एंड फाइनली द प्राइज्ड मैनेजमेंट स्किल्स, उसमें PM में नेगोशिएशन ज़्यादा होते हैं, जबकि HRM में फैसिलिटेशंस ज़्यादा होंगे. नेक्स्ट एंड लास्ट डायमेंशन इज की लीवर्स. उसमें इफ वी टॉक अबाउट द फर्स्ट वन इज सिलेक्शन. PM में सेपरेट एंड मार्जिनल टेस्ट होते हैं, जबकि HRM में इंटीग्रेटेड एंड की टास्क होते हैं. पे बैंड जो होता है वेजेस सैलरीज का, तो PM में जॉब इवेल्यूशन होता है, जॉब इवेल्यूशन के मुताबिक फिक्स्ड ग्रेड पे के ऊपर रखते हैं एम्प्लॉइज़ को, जबकि
एचआरएम में परफॉर्मेंस रिलेटेड पेमेंट होता है सैलरी का, परफॉर्मेंस बेस्ड उन लोगों का प्रमोशन होता है. नेक्स्ट डायमेंशन इज़ कंडीशंस, दैट इज़ सेपरेटली नेगोशिएटेड इन पीएम एंड हार्मोनाइजेशन इन एचआरएम. नेक्स्ट वन इज़ लेबर मैनेजमेंट, उसमें पीएम में कलेक्टिव बार्गेनिंग आएगा जबकि एचआरएम में इंडिविजुअल कॉन्ट्रैक्ट्स आएगा. देन थ्रस्ट ऑफ रिलेशंस विथ स्टूवर्ड्स, उसमें रेगुलेटेड थ्रू फैसिलिटीज एंड ट्रेनिंग इन द पर्सनल मैनेजमेंट एंड मार्जिनलाइज्ड इन द बार्गेनिंग ऑफ चेंज मॉडल्स इन द ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट. इफ़ यू टॉक अबाउट जॉब कैटेगरीज एंड ग्रेड्स डायमेंशन, तो पीएम में ज़्यादा देर वुड बी मैनी मैनी ग्रेड्स एंड मैनी कैटेगरीज, जबकि ह्यूमन रिसोर्स में देर वुड बी वेरी फ्यू. कम्युनिकेशन फ्लो, इफ़ यू टॉक अबाउट फॉर द पर्सनल मैनेजमेंट, देन देर वुड बी अ रेस्ट्रिक्टेड फ्लो, वेर इज इन द एच आर एम देर वुड बी द इंक्रीज्ड फ्लो, वो बढ़ता जाएगा कम्युनिकेशन का फ्लो. If we talk about the job design, then division of labor would be there in the personal management, whereas teamwork is a very much important term in the human resource management. Next dimension is conflict handling. So if you talk about personal management, it reached very temporarily. Whereas in the human resource management, it is on the base of the management climate and the culture of the organization. Next is training and development. If we talk about it, then in the personal management, controlled access to courses, it is very much controlled over rule. And in the human resource management, the learning companies are more active, you can say. And finally, the focus of attention, or you can say foci of attention for interventions in the personal management, the personal procedures are there, whereas in the human resource management, the wide ranging cultural, structural and personal strategies, all three combinations are there in the human resource management. So these were the dimension wise differences between personal management and human resource management. Well, in the last slide, I would like to share one case study type of, or you can say the application based story of human resource management. जैसे कि हम लोगों ने डिस्कस किया कि ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट जो है वो ह्यूमन बींग को ज़्यादा कॉन्सेंट्रेट करते हैं, जबकि पर्सनल मैनेजमेंट जो है वो इकोनॉमिक सेक्टर वाइज ज़्यादा उसको कॉन्सेंट्रेट करते हैं. तो साइकोलॉजिकल नीड्स, राइट, साइकोलॉजिकल नीड्स आता है, स्किल्स, नॉलेज आता है, फीलिंग्स आती है, तो उन सब में ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट फोकस करता है. यहाँ पे मैंने एक बहुत छोटा सा केस स्टडी लिया है, ट्रीट द एम्प्लॉइज एज ह्यूमन बींग्स एट IVS. ये केस स्टडी मैंने लिया है पी सुब्बा राव सर की बुक में से. ये हम डिस्कस करते हैं, मैं पढ़ती हूँ और साथ साथ मैं ये केस डिस्कस करूँगी. तो मिस्टर भट्ट, the personal manager of IVS group, approached the managing director and appraised him of the absence of Mr. Perumal, driver for the past 30 days, and requested him to approve the show cause notice to be served to Mr. Perumal as per the labor rules इन फोर्स. यहाँ पे पर्सनल मैनेजमेंट फॉलो होता था और लेबर रूल को फॉलो किया जाने का फोर्स किया था. तो द मैनेजिंग डायरेक्टर सेड टू मिस्टर भट्ट,
that when Mr. Perumal has been absent for the total month, मतलब कि 30 days के लिए जो driver Perumal थे वो पूरे महीने absent रहे, your duty is in Mr. Perumal's house but not in the company. तो so go immediately to Mr. Perumal's house and report to me before 5 p.m. today. उन्होंने बोला मैनेजिंग डायरेक्टर ने कि भई आप एक काम कीजिए, आप पेरूमल के घर पे जाइए और जो भी है वो मुझे 5 बजे से, शाम के 5 बजे से पहले आज मुझे रिपोर्ट कीजिए. सो मिस्टर बट वेंट टू मिस्टर पेरूमल्स हाउस एंड फाउंड दैट मिस्टर पेरूमल हैज़ बीन इन डिस्ट्रेस, वो स्ट्रेस में थे. एज ही हैज़ बीन ट्राइंग टू मोबिलाइज ₹1 lakh टू गेट द ट्रीटमेंट टू हिज सिक वाइफ इन अ रेप्यूटेड हॉस्पिटल इन चेन्नई. मतलब कि उनकी फैमिली में उनका थोड़ा स्ट्रेस था कि भाई उनकी वाइफ को चेन्नई की अच्छी रेप्यूटेड हॉस्पिटल में ट्रीटमेंट देनी थी और जिसका एक्सपेंस था ₹1 lakh अराउंड. सो मिस्टर बार्ट अलोंग विथ मिस्टर पेरूमल मेट द MD ऑफ द कंपनी एट 3 PM. ऐसे बोला था कि 5 बजे से पहले आप जो भी है वो रिपोर्ट करो. एंड अप्रेज्ड हिम ऑफ द रीज़न फॉर हिज डिस्ट्रेस एंड एब्सेंटिज्म फॉर अ मंथ, कि भी आप इतना एब्सेंट क्यों रहे हमारे कंपनी में, इतना छुट्टी क्यों लिया. तो देर वॉज अ रीज़न. द MD मैनेजिंग डायरेक्टर इमिडिएटली कॉन्टेक्टेड द हॉस्पिटल एंड इन्फॉर्म्ड देम that the company will pay ₹1 lakh tomorrow and asked them to conduct this surgery on Mr. Perumal's wife tomorrow itself. तो MD ने डिक्लेयर कर दिया कि भाई कंपनी उसको इतना सहाय करेगी. The MD ordered Mr. Bhatt to arrange to issue a check of for ₹1 lakh and also pay ₹10,000 to Mr. Perumal to meet incidental expenses as grant. Mr. Perumal was surprised at the decision of the MD and emotionally touched his feet. वो पैरों में गिर गए. He was surprised कि भाई मेरे लिए मेरी कंपनी ने इतना किया. The MD told Mr. Bhatt, problems of our employees are our problem. Treat them as human beings. ऐसा बोला कि हमारे एम्प्लॉई का जो प्रॉब्लम है वो हमारा भी वही प्रॉब्लम है. दैट द सेम फीलिंग्स द नीड्स �फ द एम्प्लॉइज. दिस न्यूज स्प्रेड इन द एंटायर कंपनी विद इन नो टाइम. तुरंत ही न्यूज हर जगह पे पहुंच गए कि भाई MD ने इतना हेल्प किया, राइट. एंड द एम्प्लॉइज फेल्ट हाईली सिक्योर्ड. सभी एम्प्लॉई ने बहुत ही उन लोगों ने सिक्योरिटी महसूस की कि ओके, हमें यहाँ पे काम करने में कोई दिक्कत फ्यूचर में भी नहीं आएगी. द प्रोडक्टिविटी लेवल इन द कंपनी डबल्ड इन द फॉलोइंग मंथ इटसेल्फ. दूसरे महीने में ही उन लोगों ने ऑब्जर्व किया कि जो प्रोडक्टिविटी लेवल था कंपनी का, वो ऑर्गेनाइजेशन का, वो डबल हो गया. क्योंकि जो एम्प्लॉइज़ थे वहाँ पे, जो काम करने वाले थे, उन लोगों को मोटिवेशन मिला कि भाई चलो यहाँ पे कुछ नहीं होगा, वी आर वेरी मच सिक्योर्ड हियर, राइट. सो मिस्टर बार्ट देन अंडरस्टूड दैट हिज कंपनी फॉलोज ह्यूमन रिसोर्स पॉलिसी बट नॉट पर्सनल पॉलिसी एंड देयरफॉर ही शुड बी अ HR मैनेजर एंड नॉट द पर्सनल मैनेजर. यू गॉट माई पॉइंट. सो हियर द punchline of this story of this case is HRM is broader in scope compared to personnel management, right. So friends, at the end I would like to conclude here ki bhai human resource management jo hai, it is focusing on the needs, psychological needs, social and economical needs of the employees. All right, आगे का
नेक्स्ट टॉपिक्स जो है वो हम लोग नेक्स्ट सेशन में डिस्कस करेंगे. टिल देन थैंक यू.